फेफड़ों को मजबूत करने वाले कुछ ब्रीदिंग अभ्यास। नमस्कार, दादी योगा चैनल में आपका स्वागत है। देखिए, सर्दी का मौसम है। इन दिनों मौसम में ठंडापन आ जाने के कारण इम्यूनिटी लोगों की वीक हो गई है, तो सर्दी, जुकाम, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, ये सब समस्याएं अक्सर बच्चों को, वृद्धों को घेरे रहती हैं। बच्चों वृद्धों की तो बात ही छोड़ दीजिए, क्योंकि आज पॉल्यूशन इस कदर है इन्वायरमेंट में, जिसकी वजह से युवा भी ब्रीदिंग ट्रबल झेल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि उन्हें नहीं है, क्योंकि उन्हें तो बाहर निकल के हर समय काम करना ही है। और इसके अलावा दिन भर जो लोग एसी में रहते हैं, बंद कमरे में रहते हैं, उनको भी ब्रीदिंग की समस्याएं बहुत जल्दी हो जाती है, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है। ऐसे कुछ और भी समस्याएं हैं पॉल्यूशन के अलावा। जिन लोगों को सर्दी जुकाम लगा रहता है तो लंग्स वीक होते हैं। अब लंग्स वीक का क्या प्रभाव पड़ेगा आप जानते हैं? अगर लंग्स कमज़ोर होंगे तो अब ऑक्सीजन ग्रहण करने की उसकी क्षमता कम हो जाएगी, और ऑक्सीजन कम जाएगी तो क्योंकि हमारे शरीर के हर अंग को ब्लड में मिला हुआ ऑक्सीजन ही तो लेते हैं, वो हर सेल को ऑक्सीजन चाहिए। अब ऑक्सीजन लेस आपके जा रही है तो धीरे धीरे शरीर के और अंग भी वीक होंगे, चाहे वो हार्ट हो, ब्रेन हो, कुछ भी हो, सब वीक होंगे, क्योंकि उनको ऑक्सीजन पूरी नहीं मिल रही है। तो आपने देखा कि लंग्स की मजबूती कितनी ज़रूरी है। और अभी पिछले दौर में कोरोना के समय इसी लंग्स की वजह से जो इनके लंग्स वीक थे, किसी तरह दवाओं की मदद से ठीक भी हो गए हैं, लेकिन अंदर जो इफेक्ट आया है वो हार्ट से लेके पैनक्रियास से लेके हर किसी अंग पर आ रहा है। लोगों की इम्यूनिटी पहले की बजाय वीक हो गई है, और अब दोबारा भी कोरोना की हम सुन रहे हैं कि आने वाला है। चीन में तो आ ही चुका है। तो क्यों नहीं हम फिर से अलर्ट हो जाए और ब्रीदिंग अभ्यास का अभ्यास करें, ताकि लंग्स हमारे मजबूत रहे। हमें अपने लंग्स को मजबूत रखना है ताकि पूरा शरीर हमारा मजबूत रहे। इसी के ऊपर तो सारे शरीर का है। तो लंग्स को मजबूत करने के लिए सबसे पहले मैं आपको कपाल शुद्धि क्रिया का अभ्यास करा रही हूँ, क्योंकि ये कपाल शुद्धि क्रिया हमारे ये क्या, कपाल यानी फॉरहेड, इसकी शुद्धि करती है, यहाँ के सारे विकार को बाहर निकालती है। इससे चेहरे पे तो चमक आती ही है, चेहरे की स्किन शाइनिंग करती, ग्लो करती है। इसके अलावा लंग्स की भी गंदगी बाहर निकलती है, और जब गंदगी बाहर निकलेगी तो निश्चित रूप से वहाँ पर अच्छी सांस, अच्छी चीज़ें वहाँ इकट्ठा होंगी, उसकी ताकत बढ़ेगी। तो मैं आपको सबसे पहले कपाल शुद्धि क्रिया का अभ्यास कराती हूँ। कपाल शुद्धि क्रिया करने के लिए मुट्ठी बना के यहाँ रख लें, और अब फोर्सफुली एक्सहेलेशन करना है केवल। वैसे तो कपाल भाती क्रिया के रूप में भी है और प्राणायाम के भी रूप में है। ये समझ लीजिए कपाल भाती क्रिया के रूप में है। आपको फोर्सफुली एक्सहेलेशन करना है। ये अभ्यास 25-25 के, अगर आपके लंग्स अभी कमज़ोर ऐसे नहीं है कि आप इतना नहीं कर पा रहे, अगर कमज़ोर है तो आप 15-15 के अभ्यास करें, 20-20 के कर लें, और नहीं तो 25-25 के 4 अभ्यास कर लें। इससे आपके फेस के ऊपर, लंग्स के ऊपर, पूरे शरीर पे बहुत अच्छा असर आएगा। अब इसके बाद जो मैं दूसरा अभ्यास बता रही हूँ, हैंड स्प्रेड ब्रीदिंग। हैंड स्प्रेड ब्रीदिंग भी बहुत सरल है, हर उम्र के लोग कर सकते हैं, बच्चे से लेके बुढ़े तक। हाथों को सामने ले आए, सांस भरते हुए ब्रीद इन, ब्रीद आउट। इस अभ्यास को मैंने एक सांस में किया है। पहली सांस भरते हुए हाथ को फैलाया, सांस छोड़ते कुछ सेकंड यहाँ सांस भर के रुकी, फिर सांस छोड़ते हुए मैं अपने हाथों को वापस उसी जगह ले आई। ये अभ्यास 3 बार करेंगे। इससे आपका जो लंग्स है दोनों पूरा खींच के खुलेगा।
अब इसी तरह हाथ को ऊपर ले जाके करेंगे, जिससे आपका यहाँ निचला भाग भी खुलेगा। सांस भरे, ब्रीद आउट। लंग्स का 3 हिस्सा, एक में एक तरफ 2 हिस्सा होता है। तो लंग्स का केवल जनरली हम लोग जो श्वास लेते हैं वो छोटी होती है, हम खाली ऊपरी हिस्सा भरते हैं। और जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है, लंग्स के जो अवेली है वो धीरे धीरे ब्लॉक होने लगते हैं, उनको पूरा खोल के रखना बहुत ज़रूरी है। इसी तरह से हाथ को पीछे ले जाए और सांस भरें, पीछे हाथ को मिलाने की कोशिश करें और ब्रीथ आउट करते हुए सामने। इसमें हमने लंग्स के ऊपरी हिस्से को खींचा है। जब ये हाथ ऊपर ले गए थे तो निचला हिस्सा खींचा था, बीच में फैलाया था तो बीच का हिस्सा पूरा खुला। और जब अभी हम पीछे हाथ ले गए, सांस छोड़ते भरते हुए पीछे गए और पीछे अपने हाथों को हथेलियों को पास लाने की कोशिश की और ब्रीथ आउट करते हुए वापस हम सामने ले आए। इसमें लंग्स का ऊपरी हिस्सा खींचा, यानी ये तीनों अभ्यास 3-3 बार करना है, ताकि लंग्स का हर हिस्सा खींचे और खुले, उसमें पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन जाए। कितने सरल थे दोनों तीनों अभ्यास। अब इसी तरह मैं आपको लेट के बता रही हूँ। सबसे पहले आप शशांक आसन में बैठ जाए। ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन। इसका अभ्यास 5 से 10 बार करें। शशांक आसन, भुजंगासन ब्रीदिंग थी। ये भी सरल है, बहुत सरल है और हर उम्र के लोग कर सकते हैं। बस हार्निया के पेशेंट शशांक आसन में जाकर भुजंगासन नहीं कर सकते, बाकी तो उन्हें कुछ भी मना नहीं है, उन्हीं के लिए खाली वो पोज एक मना है। तो आपने देखा कि ये दोनों सभी अभ्यास बहुत सरल थे। ऐसे सेतु बंद ब्रीदिंग है। सीधे लेटेंगे, सीधे लेट के सांस भरते हुए पीठ को कमर से ऊपर उठाए, पूरी सांस भरे और छोड़े। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। इसका भी अभ्यास 5 बार। जहां ये आपको शारीरिक लाभ देंगे, वहां ये आपके लंग्स को भी हेल्दी बनाएंगे। सिर्फ सांस के साथ करना है आपको ये सब अभ्यास। लंग्स को खींचने वाला हर अभ्यास बहुत अच्छा है। दोनों हथेलियां यहां ले आए। ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन। आपने देखा जब आप पाँव मोड़ रहे हैं और गर्दन अपोजिट जा रही है, तो सभी अंगों के साथ आपके लंग्स भी खींच रहे हैं। लंग्स खींचते हैं तो उसमें ऑक्सीजन ज्यादा जाएगी। ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन। 4 से 5 बार दोनों तरफ से। देखिए, जहां ये आप मैंने बोला लंग्स को तो हेल्दी बना ही रहा है, कमर को भी मजबूत बना रहा है। योग में ऐसे ही अभ्यास हैं जो शरीर के हर हिस्से पर प्रभाव डालते हैं। आपके लंग्स तो मजबूत हो ही रहे हैं, साथ ही साथ ये आपके इसको भी मजबूत बना रहा है। अब ऐसे में सिर्फ एक प्राणायाम बोलूँगी जो लंग्स को बहुत मजबूत बनाता है। अगर आपको लंग्स के लिए ही करना है, अगर आपको लंग्स की प्रॉब्लम है, सर्दी जुकाम लगा रहता है, तो उसके लिए भस्त्रिका प्राणायाम बहुत अच्छा है। बस हाई ब्लड प्रेशर हो तो बहुत धीमी गति से कर लें, वरना आप बिल्कुल इसी स्पीड में कर सकते हैं।
लंग्स की, फेफड़ों की ताकत को बहुत फौलादी बना देता है। और इस अभ्यास को करते रहने से आपको फेफड़ों की समस्या नहीं हो सकती है। अपने हाथ की मुद्रा बना लें, आंखें बंद कर लें। आप चाहे क्रॉस लेग बैठे, चाहे वज्रासन में बैठे, या सुखासन में बैठे, या मेरी तरफ पद्मासन में बैठे, कोई दिक्कत नहीं है। बस इसको फोर्सफुली करना है। लेकिन मैंने बोला हाई ब्लड प्रेशर और हार्ट पेशेंट बहुत धीमी गति से, और हो सके तो अपने योग प्रशिक्षक से पूछ के ही करें। इस अभ्यास को जब हम करते हैं तो कुछ सेकंड के लिए हमारे बिल्कुल विचार थम जाते हैं, मन एकदम शांत हो जाता है, क्योंकि अंदर की पूरी गंदगी निकल चुकी है। लंग्स बहुत अच्छा महसूस कर रहा है, फेफड़ों में बहुत ऑक्सीजन चली गई है, तो हमें सांस लेने की भी इच्छा नहीं बचती है। इसमें हम क्या करते हैं, लोहार की धौकनी की तरह लंग्स का उपयोग कर रहे हैं। तेजी से भरते छोड़ते हैं, भरते छोड़ते हैं, दोनों गति समान रूप से छोड़ी जाने वाली श्वास झटके से छोड़ रहा है, तो कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा निकल रही है। आपने देखा, बिल्कुल लोहार की धौंकनी की तरह। ये आपके फेफड़े को सबसे अधिक स्ट्रॉन्ग करने वाला अभ्यास है। नाम इसका भस्त्रिका प्राणायाम है। हम प्राणायाम की तरह कर रहे हैं। आँख बंद कर लिए, मुद्रा बना लिए, और इसका अभ्यास खाली पेट ही करेंगे, खाना खाने के बाद नहीं। कोई भी सांस की एक्सरसाइज आप खाना खाने के बाद नहीं कर सकते। खाना खाने के बाद आपके पेट पर भी जोर आएगा, डाइजेशन डिस्टर्ब होगा। ज़्यादा बेटर है या तो पेट आधा खाली हो, और भस्त्रिका कर रहे हो तो पूरा खाली हो। इतना ध्यान जरूर रखें। तो इन अभ्यासों को करके आप अपने फेफड़े को बिल्कुल स्ट्रॉन्ग बनाएं, और इसका प्रभाव अपने पूरे शरीर पर अनुभव करेंगे। खुद आपके चेहरे की रंगत बनेगी, और शरीर आपका पहले से ज़्यादा एनर्जेटिक फील करेगा। तो मैंने बहुत थोड़े से अभ्यास बताए हैं जिन्हें आप आसानी से कर भी सकते हैं, और इन अभ्यासों को करके आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी, बल्कि सर्दी जुकाम, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, स्नोफिलिया सबसे बचे रहेंगे। खाली इतना ही नहीं है, आपको इन अभ्यासों को करने के साथ अगर आप जल नीति करते हैं, मात्र एक जल नीति, तो ये आपको सांस की सभी समस्याओं से छुटकारा दिलाने में सक्षम है। इन अभ्यासों को करने के पहले सुबह अगर आप जल नीति करते हैं, अगर सुबह नहीं कर सकते तो ये अभ्यास आप शाम को भी कर सकते हैं, जल नीति का। इसके लिए टाइम का कोई बंधन नहीं है, पर मैं तो 30-35 साल हो गए सुबह ही करती आ रही हूँ। नहाने से पहले कर लेती हूँ, बिल्कुल याद रहता है कि मुझे ब्रश करना है, जल नीति करनी है। अगर आप भी कोई ऐसा अपने आदत डाल लें तो कभी नहीं मिस नहीं होगी। और इसका लाभ बताऊँ, जल नीति, मैं इसका वीडियो की लिंक डाल दूँगी, मेरा वीडियो है यूट्यूब पर, अभी करके नहीं दिखा रही हूँ, आप उस वीडियो को देख के सीख सकते हैं। जल नीति से जहाँ एक तो हेडेक से बचे रहेंगे, माइग्रेन से बचे रहेंगे, सर्दी जुकाम, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, स्नोफिलिया, जितनी भी साइनोसाइटिस, जितनी भी दिक्कत है, सब इससे दूर रहती है। और अगर सर्दी लग भी गई है तो इसको करने से नाक का जो पूरा जो रुकावट साइनस में आपके जो पस जमा हुआ वो सब निकल जाता है। नाक इतनी हल्की हो जाती है, जो सांस लेंगे आपको लगेगा शायद मैं पहली बार इतनी अच्छी सांस ले रहा हूँ, इतनी अच्छी फीलिंग है। और मुझे इसीलिए शायद कभी सिर दर्द नहीं होता है, और यहाँ तक कि दूर के चश्मे का नंबर भी इससे कम होता है। आपने देखा कितनी प्रभावशाली है। तो जल नीति का अभ्यास या तो अपने किसी योग प्रशिक्षक से सीख लें, घर के आसपास जो भी सेंटर हो। अगर आप ग्वालियर में या आसपास हैं तो मुझसे भी सीख सकते हैं। अपने घर के पास बहुत सारे यहाँ तो योग सेंटर हैं, और हर शहर में आप जरूर सीखिए, इसका लाभ उठाइए। बहुत अच्छी क्रिया है ये योग की। तो प्लीज़ मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करेंगे, और इन अभ्यासों को करके, ये अभ्यास किसी को मना नहीं है, सबको करना चाहिए।
क्योंकि फेफड़े की मजबूती तो सभी के लिए समान रूप से जरूरी है। और इसका लाभ उठा के जो आपको अनुभव हो रहा है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। नमस्कार, धन्यवाद।